नमो भगवते वासुदेवाय। दशमस्कन्ध 85तमोऽध्याय। पंचाशीरे कामपाळ विनाशी असुर बलोळ। सुतमुनिंक बद्ध दोष तीर्थ स्नानरे कले नाश। श्री शुक उवाच शुक बोलन्ति राजा आगे। राक्षस मिली यज्ञ भागे। शशि पार्वण रात्र काले प्रचंड बात संग मेले। धूଳି पूरिला 10 दिशे कुत्सित पूज गंध बासे। बल्लोळ वीर महारोषे आच्छादिय मेध्य बरसे। यज्ञनाशने महावीर माया प्रकाशे अंधकार। भये चाहन्ति ब्रह्म मुनि मिलिला हस्ते शूल घेनी। घोर प्रचंड महाकाये ओष्ठ कामोड़ी कोपे चाहे। तार बदन चाहि पासे अनल खंड प्राय दिशे। तपत तंभा प्राय दाढ़ी बदनु शुभे घोर रड़ी। विकट दंत तार मुखे भ्रुकुटी कुटिल तिर्यके। देखि ताहार दुष्ट गति हळसु मरी जदुपति। हस्त पातिले शून्य मार्गे हळ मिलिला आसी बेगे। घोर दानव निवारणे मुसळ मिलिला तक्षणे। गगने देखि ता शरीर लंगळ अग्रे नीलांबर। आकर्षि आणी यज्ञ दांडे मुसळ प्रहारिले मुंडे। तक्षणे होई खंड खंड तळे पडिला मृत पिंड। रुधिर गळे ता बदने प्राण छाडिला घोर सोने। शबद 10 दिगे पूरी बासव वज्रे जेन्हे गिरी। अबनी होइला उश्वास ब्राह्मणे मिली राम पास। कल्याण करन्ति आनंदे निगम वाक्य अनुवादे। पुष्प बरसी स्तुति भणी सुंदर दिशई धरणी। रामे पूजिले महाजने वृत्र विनाशे इंद्र जेने। नाना कुसुमे परिमळ हृदे लंबाई वनमाळ। नील दुकुल रत्नमणि पूजिले हरसरे घेनी। ब्राह्मणे होई अनुज्ञात हरसे रोहिणीर सूत। चलिले तीर्थर कारणे मिलिले कौशिकी स्थाने। तक्षणे कौशिकी जळे स्नान सारिले विप्र मेळे। मिलिले मानसरोवरे जहु सरजू अवतरे। सरजू अनुस्रोते चली बेणी प्रयागे जाए मिली। गंगा जमुनार संगमे प्रयाग तीर्थे शुद्ध मने। राम सारिले नित्य कर्म पितृदेवंकु जल दान। पुलहाश्रम तहु गले ऋषि ब्राह्मणंकर तुले। सुखे गमीण जदुपति मिलिले गंडुकी गोमती। विपाशासण नदी जिणी गया गमिले हळ पाणी।
पिंडे उधरी पितृगण तहु चलिले तो समान तहु केते हैं दिन चली गंगा सागरे जाई मिली स्नान सारिण काम पाळ चलिले महेंद्र चल तही देखिले परशुराम जे जोगी जने शुद्ध धाम ताहांकु करी नमस्कार गमन कले हलधर सपत गोदावरी बेणी पंपा जे भीमरथी झिणी कार्तिकेयंकु देखिबारे मिलिले जाई श्री शैले रुद्रंकु करी नमस्कार द्रविड़े गले हलधर वेंकट प्रभु दर्शन आनंदे रोहिणी नंदन तहु चलिले तपनिष्ठी पुणी मिलिले काम कोटी कांची कावेरी तहु गले जोगी जनक संग मेले श्रीरंग तीर्थ तही करी नित्य सन्निधे जही हरि वृषभगिरी विष्णु स्थान तहु चलिले मधुबन दक्षिण मुखे अप्रमादे राम चलिले सेतु बंधे दुरित दहे दर्शने राम पूजिले तो समने रघुनाथंक प्रिय अर्थे धेनु उत्सर्गिले अयुते तहु आनंदे काम पाळ मिलिले पुण्यकृत माळ तहु चलिले ताम्रपर्णी संगे अनेक विप्र घेनी मलय कुलाचल देशे मिली अगस्ती मुनि पासे चरणे करी नमस्कार आशीष घेनी ताहांकर दक्षिण सिंधु तीरे मिली राम देखिले भद्रकाली दुर्गा निकटु कुंभ मासे राम चलिले मन तोषे उत्तम पंच अपसर तही मिलिले हलधर जही गोविंद सन्निहित तही उत्सर्गी धेनु जूथ तहु आनंदे बलराम केरल नगरे आगम त्रिगर्त देश तहु देखी राम मिलिले ज्वालामुखी गोकर्ण तीर्थ महास्थान जही धूर्जटी सन्निधान तहु भेडिले आर्या देवी व्यास नंदिनी पादे सेवी तहु गमन पूर्व मुखे मिलिले जाई शूर्पारके तापी प्रयस्नि विंध्या सेवी दंडकारण्य पुण्य भूवि तहु गमन रे बातीरे प्रवेश माहिष्मति पुरे स्नान करी मनु तीर्थे धेनु उत्सर्गी शिवर्थे संतोषे रोहिणी नंदन प्रभासे पुणी आगमन बंदिले विप्रंक चरण सुख बोलंती राय सुण कुरु पांडव युद्ध वाणी विप्रंक मुखु राम शुणी अनेक राजा गले नाश बला खोहिणी अष्टादश शुणी सानंद हलधर बोइले गला मही भार सुजने नाही दुष्ट बाधा युद्ध होइला शेष गदा शेषे जुझंती बेनी जन
दुर्जय भीम दुर्योधन विषम शुणी गदा युद्ध राम मिलिले रण मध्य रामंकु देखि धर्मसूत संगे अछंती तिनि भ्रात कृष्ण अछंती तांको मेळे ता देखि राम सुख भोळे कृष्णंकु आलिंगन करी धर्मनंदन कर धरी गोविंद राम पादे नमी किछि न बोली हेले तुनी राम चाहिले बेनी वीर गोदास मरे महाघोर बारिबा अर्थे विचारिले देखि गोविंद माया कले देखि मंडल गदा गति बोलंती रेवतीर पति शुण हो दुर्योधन भीम गोदास मरे तुम्भे सम उत्तम शिक्षा दुर्योधन बळे अधिक भीमसेन ए गदारणे फल नाही संग्राम छाड़ दुई भाई गदा प्रहारे दृढ़ मति रामर वाक्य न शुणन्ति घोर समरे प्रहारन्ति राम देखिले तांको गति बद्ध वैर विचारन्ति आनंद मने द्वारावती मिलिले रोहिणी नंदन देखि आनंद उग्रसेन बंधु बांधव जदु बळ करन्ति जणे जणे कोळ एमन्ते रही दिना केते मिलिले नई मिष तीर्थे यज्ञे जे थिले मुनि जने तक्षणे रामर वचने रामंकु कराइले जाग निवृत्ति क्रिया अनुराग संतोषे रोहिणी नंदन मुनिंकी देले दिव्य ज्ञान जाहार माया बळे विश्व रविर प्राय दृश्य दृश्य संगते घेनी निज नारी से अवभृत स्नान करी सुहृद बंधु संगे थाई शशांक प्राय विराजई ए आदि जेते गुण कर्म राजन एक मने शुण माया मनुष्य अवतार के कहू महिमा तांकर ए राम कर्म जे शुणन्ति माया गगने न पड़न्ति उभय संध्या काले शुणी विष्णु से बक जेते प्राणी लभन्ति भक्ति जे तत्व कहि विप्र जगन्नाथ इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां दशमस्कन्धे बलदेव तीर्थ यात्रा निरूपणं नाम 85तम अध्याय। 67तम अध्याय। श्रीकृष्ण श्रीदामार संगे गुरु भवन कथा रंगे पचारि लभिले आमोद छया असिरे ए संवाद सुक चरणे देई शिर बोले परीक्ष नृपवर। राजा परीक्षित उवाच भोमुनि अनंत चरित शुणी होइली कृत कृत्य महात्मा अनंत
पवित्र कली शुणी शंकर शरण कर्म जेते अनंत बल प्रमिते माया मनुष्य रूप धरी देवे अद्भुत कर्म करी अधर्म नाशी धर्म रक्षा पुराई साधु मन बांछा हरिले धरणीर भार ब्रह्मा शंकरे अगोचर आवर कर्म कले जेते भूमुनि कह मग्रते कृष्ण चरित विरत शुणी के होए तो सचित काम्य संकल्पे मूढ़ जन विष्णु माया रे होई छन जंत्रित होई माया पास दुर्लभ जन्म करे नाश कृष्णर गुण शुद्ध मने निरते गुणे जे वचने ताहाकु बोली वाक्य सार अन्य प्रकारे नोहे सार जे हस्त करे विष्णु कर्म ताहाकु बोली हस्त धर्म स्थिर जंगम मध्ये हरि अनंत घटे छंती पुरी ए भावे जे करई ध्यान ताहाकु बोली शुद्ध मन कृष्णर गुण गाथा बाणी जे कर्णे निरतरे शुणी ताहाकु कर्ण बोली लेखी अन्यथा भूमि बिल लखी स्थावर आदि जेते देही एहांक मध्ये हरि थाई जे जानी करे नमस्कार निश्चय ताहाकु बोली शिर कृष्णर रूप जे लोचन निरते करे दर्शन ताहाकु बोली चक्षु एका अन्य से मयूर चंद्रिका विष्णु आवर ता सेवक ताहांक चरण उदक जाहांक शरीरे लागई से प्राणी धन्य देह बही सुत उवाच एमंत शुणी राजा मुखे सुकलोचन बुझी सुखे कृष्ण चरणे मन देई कहन्ति राजा मुख चाहि श्री शुक उवाच शुण भीमन्यु बला पूर्वे दरिद्र विप्रे थिला विद्या पठने गुरु घरे गोविंद अवंती नगरे ताहार संगे हेले मित्र एक थाइह लोके चित्र से विप्रवेद विद मध्ये उत्तम इंद्री गण साध्ये गृहस्थ आश्रमे बसई स्वधर्मे जेते धन पाई से धने पोषई जीवन निरते कृष्ण पादे मन कुत्सित वस्त्र परिधान क्षुधारे शरीर ताक्षीण तार कामिनी पतिव्रता नि
ते स्वामी पादे चिंता। एमंते महा दुख सही बोले स्वामीर मुख चाही। भोनाथ संसार सार दुर्लभ मनुष्य शरीर। पूर्वे संचिला पुण्य नाही दरिद्रपणे देह बही। आहारे होइलु निराश धिक आंभर गृहवास। पूर्वे न देलु विप्रहस्ते एबे पाइबु केउ मते। होइला दरिद्र जीवन भोनाथ शुण मो वचन। तुम्भे जे बोलू थाओ नित्य मु मित्र कृष्णर संगते। से हरि ब्राह्मण वत्सल करुणा सिंधु आदि मूल। अनाथ जन निस्तारण शरण परम कारण। साधु जनक निज पति निश्चिन्ते छन्ति द्वारावती। तांको निकटे तुम्भे जाओ मोर दरिद्र पण कह। मित्र कामिनी दुख शुणी दया सागर चक्रपाणी। अनेक धन तुम्भ हस्ते देवे से मित्र भाव अर्थे। ताहांक पद्म पाद चिते जे प्राणी चिंते अविरते। ताहाकु आत्मा पद द्यन्ति ए तथ्य वेदे कहिछन्ति। जे अबाधन अर्थे सेवे धर्मादि तिनि वर्ग लभे। एमंत महिमा तांकर भोनाथ विलंब न कर। एमंत शुणिता वचन ब्राह्मण विचारई मन। एमंत पूर्व भाग्य मोर देखि शरण सदर। बड़ परम लाभ मोर जन्म मरण जीव दूर। ब्राह्मण वत्सल अनंत स्वभावे मुहि तांक मित्र। प्राणीर भाव से जानती जेणु सकल हृदे थांती। कमला सेवे जाचरण मुतारे पशी विशरण। पत्नी वचने मोग मन गोविंद देवे मोते धन। मित्र इरी नाही जार भाव को बस आत्मा तार। एमंत करी अनुमान पत्नी की बोलई वचन। मित्र भुवने जीवी मोहि भेटी बिकिबा द्रव्य नेई। बंधु सुहृद गृह गते जे प्राणी गमे शून्य हस्ते। भाव न रहे बेनी मध्ये निंदित शास्त्र अनुवादे। जे अबा अछि मोर घर आणी
दिय उपहार। जीवई मित्र दर्शने एमन्ते स्वामीर वचने। विप्र घरणी भिक्षा करी पृथु तण्डुल मुष्टिचारी। चिराबसने बांधी धीरे तक्षणे देला स्वामी करे। पृथुक घेनी उपायन विप्र द्वारका गमन। विप्र चिंतई पथे जानते कृष्णंकु भेटी भिके मन्ते। दारिद्र्य दुख ए मोहर से हरि ब्रह्मांड ठाकुर। एमन्ते विचार मने पथे गमई सावधाने। कंटक तृण लता गुल्म पाषाण पर्वत दुर्गम। घोर गहन गला जिणी गमई दिवस रजनी। अनेक पाई पथ श्रम मिलिला द्वारका भुवन। वृष्णि अंधक जदुपुर कियबा देवा पटान्तर। जहि गोविंद गृहाश्रमी 16 सहस्र नारी रमी। से पूरे से विप्र प्रवेशे जीव जे सने ब्रह्मे मिसे। मिलिला रुक्मिणी मंदिर जहि विजय चक्रधर। विप्र मिलिला से भुवने भकत बंधु दर्शने। गोविंद विप्र मुख देखी उठिले आसन उपेखी। प्रियार संग छाड़ी हरि विप्रंकु आलिंगन करी। जगत बंधु दामोदर हृदय लगाई विप्रवर। आनंदे पुण पुण कोळे नयन जुगु अश्रु गळे। पल्यंके मित्र को बसाई चरण शुद्ध जले धोई। शेष उदक सिरे लई नमिले ब्रह्मांड गोसाई। जापाद तल गंगा नदी पवित्र जगते प्रसिद्धि। जाना में सर्व पाप हरे से विप्रपाद बहे सिरे। श्री करे घेनी चतुसम सौरभ गंधे मनोरम। आनंदे विप्रंगे बोली भकत बंधु बनमाली। अगुरु धूप देई पासे पाद पोछन्ति पीत बासे। कर्पूर बासे दीप पंती आनंदे जाली जदुपति। चरण पूजी षडर्घे तांबूल देले अनुरागे। कुशल प्रश्न भगवान मित्रे पूछन्ति तो समान। कुत्सित वस्त्र द्विजवर मलिन दिशे कळेबर। क्षुधा अनळे कंपे काये शिरादिशई सर्वदेहे। दिव्य चामर करे धरी विंचन्ति भीष्मक कुमारी। कृष्णर अंतपुर नारी
विप्रଙ୍କୁ ଦେଖନ୍ତି ଉଭାରି କୃଷ୍ଣର ସଭା ଅନୁମାନେ ଦେଖନ୍ତି ବିସ୍ମିତ ବଦନେ ଏକ ଆରେକ ମୁଖ ଚାହିଁ ବୋଲନ୍ତି ଗାଲେ ହସ୍ତ ଦେଇ ଦେଖ ଏହାର ତପ ଫଳ ଯାର ସେବକ ନନ୍ଦ ବାଳ ଏମନ୍ତ ନାହିଁ ନା ଦେଖିଲା ପୂର୍ବେ କେତେ ତପ କଲା ରୂପ ଦିଶଇ ବିପରୀତ କେଶ ଖାଙ୍କର ଅବଧୂତ ଦେଖ ଏ ଅଧମ ନିର୍ଧନ ଇହ ସଂସାରେ ଶ୍ରିୟାହୀନ ଏହାର ଦେହେ ନନ୍ଦ ବଳା ଶ୍ରୀଭୁଜେ ଆଲିଙ୍ଗନ କଲା ଲକ୍ଷ୍ମୀର ସଙ୍ଗ ସ୍ନେହ ତେଜି ଆନନ୍ଦେ ବେନି ଚକ୍ଷୁ ବୁଜି ଆନନ୍ଦେ ତୋଳି ବେନି ଭୁଜେ ଯେମନ୍ତ ବଳ ଭଦ୍ରେ ଭଜେ ଏମନ୍ତ ବୋଲୁ ପୁର ଜନେ ଗୋବିନ୍ଦ ଗଭୀର ବଚନେ ଗୁରୁ ଭୁବନେ ବାଲ୍ୟ କାଳେ ଥିଲେ ଯେ ବିଦ୍ୟା ସଙ୍ଗା ମେଳେ ସେ କଥା ଗୋବିନ୍ଦ ସୁମରି କହନ୍ତି ବିପ୍ର ହସ୍ତ ଧରି ଲଳିତ ଗାଥା ଦାମୋଦର ବୋଲନ୍ତି ଶୁଣ ବିପ୍ରବର ଗୁରୁ ଦକ୍ଷିଣା ଆମ୍ଭେ ଦେଇ ପୁରେ ଅଇଲୁ ବେନି ଭାଇ ତୁମ୍ଭେ ଯେ ବିଦ୍ୟା ସମାପତେ ନିଜ ଭୁବନେ ଉପଗତେ ଉତ୍ତମ କୁଳେ କନ୍ୟା ବରି ବିଭା ହୋଇଲ ନିକି ନାରୀ ତାହା ମୁଁ ନ ମଣଇ ସତ ଦେଖି ତୁମ୍ଭର ଦୁଃଖ ଚିତ୍ତ ଗୃହ କରଣେ କାମ ଭୋଗେ ତୁମ୍ଭର ମନ ବୈରାଗେ ନିରେଖ ପ୍ରାୟ ମୁଁ ମଣଇ ବୋଲନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ଭାବଗ୍ରାହୀ ଥୋକାଏ ଲୋକ ଏ ସଂସାରେ କର୍ମ ସାଧନ୍ତି ନିଜ ଘରେ କର୍ମେ ନୁହନ୍ତି ହତ ବେତା ସଂସାର ଗୃହେ ମୁହିଁ ଯଥା ଭୂମିତ୍ର ଗୁରୁ ଗୃହେ ଥାଇ ବିଦ୍ୟା ପଢ଼ିଲୁ ବେନି ଭାଇ ତୁମ୍ଭର ସଙ୍ଗେ ଶିଶୁ ମେଳେ ଯେ ଅବା କଲୁ ବାଳ କାଳେ ଗୁରୁ କହନ୍ତି ଜ୍ଞାନ ସାର ଯେଣେ ନ ଲାଗେ ଏ ସଂସାର ଯେ ଗୁରୁ ପୁଣ୍ୟ କର୍ମ ଫଳେ ଜନ୍ମ ଲଭିଲୁ ମହି ତଳେ ସେ ଆଦି ଗୁରୁ ଜନ୍ମ କର୍ତ୍ତା ତହୁଁ ଅଧିକ ବିଦ୍ୟାଦାତା ତା ତହୁଁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଜ୍ଞାନ ଗୁରୁ ମହିମା କେବା ଅନ୍ତ କରୁ ଆଶ୍ରମୀ ଜନ କାମଦାତା ମୁଁ ଯେ ଜ୍ଞାନ ଗୁରୁ କର୍ତ୍ତା ଯେ ପ୍ରାଣୀ ବର୍ଣ୍ଣାଶ୍ରମ ମଧ୍ୟେ ପଣ୍ଡିତ ଶାସ୍ତ୍ର ଅନୁବାଦେ ମୋର ବଚନ ଉପଦେଶେ ସଂସାରୁ ତରନ୍ତି ବିଶ୍ୱାସେ ଯଜ୍ଞ ସମାଧି ତପ ଶାନ୍ତି ଏ ମାର୍ଗେ ଯେ ମତେ ସେବନ୍ତି ତାହାଙ୍କୁ ତେତେ ନାହିଁ ତୋଷ ଗୁରୁ ଭକତେ ମୋ ବିଶ୍ୱାସ ହେ ବିପ୍ର ଶୁଣ ମିତ୍ର ମୋର ସ୍ମରଣ ଅଛି କି ତୁମ୍ଭର ଆମ୍ଭେ ଯେ ଗୁରୁ ଗୃହେ ଥାଇ ଗୁରୁ କାମିନୀ ଆଜ୍ଞା ପାଇ ଗୁରୁଙ୍କ ଅନ୍ନ ସିଦ୍ଧ ଅର୍ଥେ ଅରଣ୍ୟେ ପଶି
ସମସ୍ତେ ଶୁଖିଲା କାଷ୍ଠ ଆଣିବାରେ ମିଳିଲୁ ଘୋର ବନସ୍ତରେ ଏମନ୍ତେ ଅପଋତୁ କାଳେ ଗଗନେ ମିଳି ମେଘମାଳେ ଦିଗ ଯେ କଲେ ଅନ୍ଧକାର ବାତ ବରଷା ମହାଘୋର ନିଷ୍ଠୁର ବଜ୍ର ଘାତ ତ୍ରାସ ବନେ ନଦୀ ସେ ଦଶ ଦିଶ ତକ୍ଷଣେ ରବି ଅସ୍ତ ଗଲା ଘୋର ତିମିର ପ୍ରକାଶିଲା ଶୁଖିଲା କାଷ୍ଠ ଘେନି କରେ ଆମ୍ଭେ ପଶିଲୁ ବନ ଘୋରେ ଜଳେ ପୁରିଲା ବନ ଭୂଇଁ ସ୍ଥଳ ଗଭୀର ନଦୀ ସଇ ଜଳ ପବନ ଦେହେ ବାଜି ଆମ୍ଭେ ଯେ ବୁଲୁ ସ୍ଥାନ ଖୋଜି ଏକ ଆରକେ ହସ୍ତ ଧରି ଦିଗନ ପାରୁ ସ୍ଥିର କରି କାତରେ ଉଠି ବୃକ୍ଷ ଡାଳେ ରାତ୍ର ବଞ୍ଚିଲୁ ସଙ୍ଗ ମେଳେ ଏମନ୍ତେ ରଜନୀ ପାହିଲା ରୁଚି ରବି କିରଣ ପ୍ରକାଶିଲା ଗୁରୁ କାମିନୀ ଗୁରୁ ମେଳେ ଆମ୍ଭଙ୍କୁ ଖୋଜି ପ୍ରାତ କାଳେ ମିଳିଲେ ବନ ଭୂମି ଲାଗେ ସେ ପତି ପତ୍ନୀ ଏକ ସଙ୍ଗେ ଡାକନ୍ତି ମୁଖେ ନାମ ଧରି ଖୋଜନ୍ତି ଘୋର ବନେ ହେରି ଶବଦ ଶୁଣି ଘୋର ବନେ ଆମ୍ଭେ ମିଳିଲୁ ତୋଷ ମନେ ଆତୁରେ ଶୁଖିଛି ବଦନ ଆମ୍ଭଙ୍କୁ ଦେଖି ତୋଷ ମନ ଆମ୍ଭର ଦୁଃଖ ମୁଖ ଚାହିଁ ଗୁରୁ ବୋଲନ୍ତି ତୋଷ ହୋଇ ହେ ଶିଷ୍ୟ ପୁତ୍ର ମୋର ଅର୍ଥେ ତୁମ୍ଭେ ଯେ ଗହନ ବନସ୍ତେ ଦୁର୍ଲଭ ପ୍ରାଣ ଏ ଜଗତେ ଏହା ନ ଗଣ ମୋର ଅର୍ଥେ ଦୁଃଖେ ଭ୍ରମିଲ ଘୋର ବନ ମୁଁ ଆଜ ହୋଇଲି ପ୍ରସନ୍ନ ଯେତେ ତୁମ୍ଭର ମନୋରଥ ମୋର କଲ୍ୟାଣେ ହେଉ ସାର୍ଥ ତୁମ୍ଭର ବେଦ ବିଦ୍ୟା ଯେତେ ନିଶ୍ଚଳେ ରହୁ ଶୁଦ୍ଧ ଚିତେ ଏମନ୍ତ କଲେ ସେ କଲ୍ୟାଣ କୃଷ୍ଣ ବୋଲନ୍ତି ମିତ୍ର ଶୁଣ ଏମନ୍ତେ ନାନା କୌତୁକେ ବଞ୍ଚିଲୁ ଗୁରୁ ଗୃହେ ସୁଖେ ଗୁରୁ ପ୍ରସନ୍ନେ ବିଦ୍ୟା ଜାଣି ବ୍ରାହ୍ମଣ ବୋଲେ ତାହା ଶୁଣି ତୁ ନାଥ ଦେବଙ୍କର ଗୁରୁ ବିପାକ ଫଳ ତୁ ବିଚାରୁ ଗୁରୁ ଭବନେ ତୋର ମେଳେ ମୁଁ ଯେ ବଞ୍ଚିଲି ବାଳ କାଳେ ତୋ ସଙ୍ଗେ ଥାଇ ପୂର୍ଣ୍ଣ କାମ କାହୁଁ ଲାଗିବ ଭବ ଭ୍ରମ ଦେବଙ୍କ ସ୍ଥାନ ତୋ ଶରୀର ତୁ ଆଦି ଧର୍ମ ନିରାକାର ସର୍ବସମ୍ଭବ ତୋ ଶରୀରେ ତୋ ସଙ୍ଗେ ଗୁରୁଙ୍କ ନଗରେ ମୁଁ ଥିଲି
बोलिब के जन ए बड़ शास्त्र विडम्बना कृष्ण प्रसन्ने भागवत कहि विप्र जगन्नाथ। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे पारमहंस्यां संहितायां दशमस्कन्धे श्रीदामाचरिते षोडशीतमोऽध्याय।